हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक यूरोपियन कंट्री की, जहां पर आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट एक जॉब वैकेंसी आई है। एक नहीं है, ये एक ऐसी कैटेगरी है जिसमें बहुत सारी पोस्ट आती हैं। तो वीडियो देखना पूरी, और ताकि आपको पूरी जानकारी मिले, ठीक है, और आप अच्छे से इसमें अप्लाई कर पाओ और टाइम से अप्लाई कर पाओ। मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों के लिए ऐसी वीडियोस खासकर जिसमें कि आप लोगों जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लें और आपका बजट कम से कम लगे। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें आपको एक भी पैसा नहीं देना है। ये जो एजेंसी है इस तरह की वैकेंसीज पहले भी लाती रहती है, ठीक है। तो बात करें अगर, तो ये है सर्बिया के लिए। सर्बिया यूरोप की कंट्री है, यूरोपियन कंट्री है, ठीक है। और ये वर्ल्ड की वन ऑफ द बेस्ट ईपीसी कंपनी है, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए है। और यहाँ पर इन्हें चाहिए कंस्ट्रक्शन वर्कर्स, ठीक है। अब इसमें बहुत सारी पोस्ट आती हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ, और उसके बाद बताऊंगा कि इसमें क्या क्या आपको फैसिलिटीज़ मिलेंगी। लेकिन सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि कंस्ट्रक्शन वर्कर में कौन कौन सी पोस्ट आती है। तो सबसे पहले जो इसमें पोस्ट आती है वो है डिमोलेशन वर्कर। डिमोलेशन वर्कर वो होते हैं, तो जैसे आपने देखेंगे पुरानी बिल्डिंग्स हैं या कोई भी स्ट्रक्चर है उसको तोड़ते हैं जो, ठीक है, कुछ भी इक्विपमेंट से लेके, ठीक है। दूसरे आते हैं फ्रेमर्स, ठीक है, जो किसी भी बिल्डिंग को फ्रेम करते हैं। तीसरा है रूफिंग वर्कर्स, जो रूफ डालते हैं, यानी छत वगैरह का जो काम करते हैं। तीसरा है, अगला है मतलब जो अगली पोस्ट है वो है पेंटर्स की। नेक्स्ट है इलेक्ट्रीशियंस, प्लम्बर्स, एचवीएसी टेक्नीशियन, मैसन्स यानी कि मिस्त्री जिन्हें आप कहते हैं, कारपेंटर्स, कंक्रीट वर्कर्स, एलिवेटर मैकेनिक्स, स्कैफोल्डर्स, लेबरर्स, ठीक है। तो ये हैं सारी पोस्ट जिनके लिए कि यहाँ पर वैकेंसी है, इतनी सारी पोस्ट। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। लेबर्स, स्कैफोल्डर्स, एलिवेटर मैकेनिक्स, कंक्रीट वर्कर्स, कारपेंटर्स, मैसन्स, एचवीएसी टेक्नीशियंस, प्लम्बर्स, इलेक्ट्रीशियंस, पेंटर्स, रूफिंग वर्कर्स, फ्रेमर्स और डिमोलिशन वर्कर्स, ठीक है। ये सारी कैटेगरीज हैं जिनके लिए कि आपको अप्लाई करना है। अब इनकी कंडीशंस जान लो जो इनको चाहिए इसमें। तो इसमें जो आप अप्लाई करोगे, तो सबसे पहली बात आपको इंग्लिश आनी चाहिए, वो भी पढ़नी और लिखनी। ये इन्होंने कंडीशन रखी है, शुड बी एबल टू रीड एंड राइट इंग्लिश। अगला है इसमें, इसका जो जिनका भी सिलेक्शन हो जाता है इमीडिएट मोबिलाइजेशन होगा, प्री रिक्रूटमेंट ये है। और इसमें कोई सब एजेंट इनके पास नहीं है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए ये जो वैकेंसी। अब बात करते हैं एक्सपीरियंस की। तो मिनिमम 3 साल का ओवरसीज़ का एक्सपीरियंस चाहिए इसमें आपका, और 8 साल का टोटल एक्सपीरियंस, खास करके सिविल या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में। अगर स्पेशली रोड और ब्रिजेस में हो तो ज़्यादा प्रेफर किया जाएगा, ठीक है। तो अप्लाई करने के लिए आपको अपना अपडेटेड जो सीवी है वो भेजना है sin11@sinclus.com। sin11 में SIN11 है, @sinclus.com पे आपको अप्लाई करना है। एजेंसी का नाम है सिंक्लस मार्केटिंग सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड, मुंबई की एजेंसी है। और इनकी जो वेबसाइट है वो है sinclus.com के नाम से। आप यहाँ पर जाकर इन्हें विजिट कर सकते हैं, और इससे ज़्यादा जानकारी अगर आपको चाहिए तो इनकी वेबसाइट पर जाकर आप वो भी ले सकते हैं।